वेलकम बैक टू अनदर वीडियो स्टूडेंट एंड पी आर स्टडी अकैडमी के तुहाडा स्वागत है। अज आप एक्सरसाइज 3.1 का सैकेंड नंबर सवाल करेंगे, जबकि सवाल नंबर एक जिहड़ा है आप पहली वीडियो कर चुके हैं। तो स्टेटमेंट है द कोच ऑफ क्रिकेट टीम बाय 3 bats एंड 6 balls। कहिंदा एक क्रिकेट टीम का जिहड़ा कोच है वो 3 balls तो 6 gendas खरीदता है फॉर 3900 दे विच, ठीक है। लैटर कहिंदा कुछ समय बाद शी बायस अनदर बैट, यानी एक होर बैट खरीदा एंड 3 more balls यानी 3 होर गेंदा खरीदा ऑफ सेम काइंड उस तरह फॉर 13 rates मतलब 1300 रुपए दे विच। रीप्रजेंट करना है इनू अलजैबरिकली एंड ग्राफिक। पंजाबी मीडियम के लिए कह रहा है क्रिकेट टीम के एक कोच ने 3900 3 balls तो 6 gendas खरीदिया ने, बाद विच उसने एक होर बल्ला तो 2 gendas 1300 रुपए खरीद लिया ने। इनू बीज गणितक जमायती रूप के आप शो करना है। तो पिछले सवाल नंबर एक की तरह ही है, बिल्कुल सवाल उवें करना है। तो स्टूडेंट आप इनू सॉल्व कर दे। हुण अपने कोल इहदे विच 2 केस बनते पए ने। एक तो उन्हें फस्ट टाइम बैट बॉल खरीद ले सी, तो फिर दूसरी टाइम उन्हें फिर कुछ बैट बॉल खरीदया। तो अपने कोल हुण केस 2 बनते ने। एक केस फस्ट बनता है, ठीक है, एक केस जिहड़ा अपना सैकेंड बनता है। हुण जिहड़ा अपना पहला केस है उहदे विच उन्हें की कहा सीगा कि 3 balls तो 6 gendas 3900 दे विच खरीदिया सी, मतलब हुण आपां नूं इह नहीं पता कि बल्ले किन्ने दे ने ते जां बॉल्स किन्नियां ने, ठीक है। तो इस करके आपां लैट करदे हुंदे आ, की करदे हुंदे आ, लैट जिहड़े तुहाडे बैट्स ने उह तुहाडे की ए एक्स है, ठीक है, ते जिहड़ियां बॉल्स ने ਉਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵਾਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਕੇਸ ਪਹਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੇਸ ਪਹਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ 3 bats ਲਏ ਯਾਨੀ 3x, ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ 6 gendas ਲਈਆਂ ਯਾਨੀ 6y, ਕਿੰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਈਆਂ ਸੀ ਉਹਨੇ 3900 ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਈਆਂ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣਾ ਕੇਸ ਫਸਟ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਉਹਨੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਬਾਅਦ ਕੁਛ ਹੋਰ ਖਰੀਦਿਆ, ਕੀ ਖਰੀਦਿਆ, 1 balls ਹੈ ਨਾ, ਯਾਨੀ 1 bat ਯਾਨੀ ਇਕੱਲੀ ਐਕਸ ਲਵਾਂਗੇ, ਪਲੱਸ ਉਹਨੇ 3 gendas ਹੋਰ ਖਰੀਦੀਆਂ, ਗੇਂਦਾ ਵਾਈ ਯਾਨੀ 3y, ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਵਿੱਚ 1300 ਰੁਪਏ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਅਲਜੈਬਰੀਕਲੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਬਣ ਗਈਆਂ ਆਪਣੀਆਂ, ਯਾਨੀ ਇੱਕ ਪਾਰਟ ਸੋਲਵ ਹੋਇਆ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਦੇ 'ਚ ਦਰਸਾਉਣਾ ਵਾ, ਗ੍ਰਾਫਿਕਲੀ ਮੈਥਡ 'ਚ ਦਰਸਾਉਣਾ ਵਾ। ਅਤੇ ਗ੍ਰਾਫਿਕਲੀ ਮੈਥਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਸਾਉਣ ਲਈ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਐਕਸ ਨੂੰ ਆਪਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੁਛ ਫਿਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਐਕਸ ਨੂੰ ਆਪਦੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਫਿਲ ਕਰੋ। ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 3900 ਅਤੇ 1300 ਹੈ, ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਾਈ ਟਰਮ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 1, 2, 3 ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸਰਨਾ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ 100 'ਚ ਹੀ ਲੈਣੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ ਜਾਂ 1000 'ਚ ਲੈਣੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਸਵਾਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਈਜ਼ਲੀ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਐਕਸ ਦੀਆਂ ਵੈਲਿਊ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਕੁਛ ਵੀ ਭਰੋ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਇੱਥੇ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ 100 ਫਿਲ ਕਰਦਾ, ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਮੈਂ 100 ਫਿਲ ਕਰਦਾ, 3 ਦਾ 3 ਉਵੇਂ ਆ ਗਿਆ, ਐਕਸ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਫਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, 100 ਫਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਪਲੱਸ 6y ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ, ਤਾਂ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ, 300 ਪਲੱਸ 6y ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 3900। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ 300 ਹੈ ਮੈਂ ਪਰਲੀ ਸਾਈਡ ਜਾ ਕੇ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦੂੰਗਾ, ਉਹ ਬਣ ਜਾਣਾ 6y ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 3900 ਮਾਈਨਸ ਦਾ 300। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 6y ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 39 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 3 ਮਾਈਨਸ ਕਰਤੇ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਗਿਆ, 36। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ y ਨੀਚੇ, y ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਆਪਣਾ ਡਿਜਿਟ ਲੱਗਿਆ ਉਹ ਨੀਚੇ ਚਲ ਜੂਗਾ, y ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 36/6। ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿੰਨਾ ਹੁੰਦਾ 6, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ y ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ, 600, ਠੀਕ ਹੈ। y ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, 600 ਆ ਗਈ। ਓਕੇ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਫਸਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ 2 times ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਿਰ ਆਪਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਫਿਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਗੇਨ ਹੁਣ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਫਿਲ ਕਰੋਗੇ, ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਜੋ ਫਿਲ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲਓ। ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ 300 ਫਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਜਿਹੜੀ ਹੈ 300 ਫਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕਿੱਥੇ ਫਿਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਇੱਥੇ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ 300 ਫਿਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, 3 ਦਾ 3 ਉਵੇਂ ਆ ਗਿਆ, ਐਕਸ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕੀ ਫਿਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, 300 ਫਿਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, 300। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਾਕੀ ਜੋ ਹੈ ਉਵੇਂ ਹੀ ਲਿਖ ਲੈਣਾ, ਪਲੱਸ 6y ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 3900।
उस तो बाद सोलव करते हैं आपू ए एन अपना 900 प्लस 6y इज इक्वल टू 3900 900 परली साइड जाके माइनस हो जाना है यानी 6y इज इक्वल टू 3900 माइनस 900 ठीक है 3900 चो 900 माइनस किए तो अपने को कितना आना है 3000 यानी 6y इज इक्वल टू 3000 y की वैल्यू कितनी आ जाऊगी 6 से नीचे चल जाऊगा और जब कैंसल करेंगे तो अपने को रिजल्ट कितना आना है 5 ठीक है तो मतलब रिजल्ट कितना आना है 500 ठीक है चलो ये तो आप फिल कर लिया 2 टाइम केस फर्स्ट दी वैल्यूज इस तरह आप केस 2 दिया भी वैल्यूज फिल करनी ने तो हूँ इतने आप एक्स आपके को जो मर्जी लो जिमें मैं सेम एक्स की वैल्यू 100 फिल करदा एक्स की वैल्यू इतने मैं 100 फिल करदा मैं पिछले समय भी दस जरूरी नहीं आई फिल करने तो तुम अपनी मर्जी के अनुसार कुछ भी लै सकते हो तो मैं हूँ इतने 100 फिल कर रहा ये है ना अपने को 100 माई प्लस 39 इज इक्वल टू 1300 3y इज इक्वल टू 1300 100 परली साइड जाके माइनस हो गया तो अपने को कितना आ गया 1200 3y इज इक्वल टू कितना आ गया अपने को 1200 आ गया तो ना लगे अकर थले यानी 1200 बटा 3 कट के ना 4 30 किन्ने होंगे 12 तो y की वैल्यू कितनी आ गई अपने को y इज इक्वल टू 400 आ गई ओके इसी तरह ही आप सैकेंड टाइम भी कुछ ना कुछ फिल करना है तो सैकेंड टाइम मैं x की वैल्यू नू 400 फिल कर रहे हैं तुसी अपने वालों जो मर्जी फिल करो ठीक है फिल कितने करनी है इतने करनी है इतने हुण की लिखना है 400 लिख देना है तो जो मैं 400 लिखे होगा 400 प्लस 3y इज इक्वल टू 1300 राइट यानी आ चीज़ आ गई उस तो बाद की करते हैं आ 3y उवें आ 1300 भी उवें 400 परली साइड जाके माइनस हो जाना है तो 3 आ कितना आना है 1300 दे विच जदों 400 घटा दिते तो कितना आना है 900 आ 3y भी उवें आ गया y बराबर है ना लगे अखर नीचे 900 बटा 3 3 30 कितना होंगे 9 आ 0 नाल उवें तो y की वैल्यू अपने को कितनी आ गई 300 आ गई ओके एक्स वाई दी वैल्यू कढ़न तो बाद हुण आपां टेबल बनाना होंगे फस्ट केस के जो आप एक्स न 100 भरिया तो अपने को वाई की वैल्यू कि आई सी 600 आई सी इस तरह जो केस पहले एक्स न जो आप 300 भरिया तो अपने को वाई की वैल्यू कि आई सी 500 आई सी हूँ केस दूजे की गल करते हैं वो जो एक्स आप पहली बार 100 भरिया तो अपने को वाई की वैल्यू कि आई सी 600 आई सी इस तरह जो आप एक्स इतने 400 फिल किया वाई की वैल्यू अपने को कि आई सी 600 आई सी तो हूँ इस जो ग्राफ के शो करते हैं केस पहले दे जो आप एक्स न 100 भरिया तो वाई अपने को कि आया 600 आया यानी आ वाली चीज़ ठीक है इतने 600 इतने भी 600 इधर भी माइनस का 600 इतने भी अपने को 600 है माइनस का जो एक्स 100 फिल किया तो वाई कि आया 600 यानी आ पॉइंट आया तो इसको आप ए नाम देना होंगे तो पहला आप लिखना होंगे एक्स फिर लिखना होंगे वाई ओके उस तो बाद जो आप पहली बार एक्स न 300 फिल किया तो उदो अपने को वाई कि आया 500 आया सी यानी आ वाली चीज़ ठीक है इनू बी नाम दिता एक्स कि आया अपना 300 तो वाई कि आया अपना 500 ओके उस तो बाद आप मैच करना है तुसी एक स्टूडेंट नोट करोगे कि जे तुहाडा सम बिल्कुल सही जा रहा है तो यह बिल्कुल स्टेट लाइन बनेगी एक बहुत परफेक्ट स्टेट लाइन बनेगी ठीक है ये देखो स्टेट लाइन है ना सीधी ये जिहड़ी लाइन आप ड्रॉ की है ये कौन-सी इक्वेशन की है फर्स्ट इक्वेशन की है तो फर्स्ट इक्वेशन की है वो आप इतने लिखा एक्स प्लस 2y इज इक्वल टू 1300 ये स्टूडेंट मैं ना 3 कॉमन कढ़ के लिखता जबकि मैं तुहानू लिखाई हुई है 3x प्लस 6y इज इक्वल टू 3900
तो ए भी स्टूडेंट सही है, ए भी सही है, जो मर्जी लिख लो। ठीक है, तो हम दूजे टेबल की गल करते हैं। जो तो एक्स आप 100 फिल किया वाई कि 400 आया सी, एक्स जो 100 फिल किया वाई कि 400, यानी आ पॉइंट होया। इनू नाम दे देता आप सी का, एक्स की वैल्यू कि 100 है, वाई की वैल्यू कि 400 है। ओके, उस तो बाद सैकेंड वारी जो एक्स की वैल्यू 400 फिल करी सी तो वाई की वैल्यू कि आई सी 300, यानी आ चीज़। ठीक है, इनू नाम दे देता डी का, इतने एक्स की वैल्यू कि अपने को 400 है तो वाई की वैल्यू कि अपने को 300 है। तो फस्ट टाइम तरह इनू आप मैच कर देवे, मैच करने के बाद आप इतने फिर फाइंड किया कि अपने को एक स्टेट लाइन ही ड्रा हो रही है। ठीक है, तो हूँ ये जी अपने को लाइन ड्राइन हुई है अपने को सैकेंड इक्वेशन की हुई है। तो सैकेंड इक्वेशन की सी, एक्स प्लस 3y इज इक्वल टू 1300। ठीक है, तो इस तरह अपना सवाल नंबर सैकेंड भी कंप्लीट होया। सवाल नंबर 3 आप नैक्सट वीडियो करते हैं।